राम राम भाई सभी को। दोस्तों स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में अमित ड्राई डेंटिंग। दोस्तों डेंट पड़ गया है नेक्सॉन गाड़ी के गेट पे। डेंट आपको दिख रहा होगा, छोटा सा डेंट है। इस डेंट को अभी निकाल देंगे नरेश भाई, बहुत बढ़िया, मात्र 100 रुपये में। दोस्तों अगर आपकी गाड़ी में भी डेंट पड़े हुए हैं तो आप भी अपनी गाड़ी के डेंट निकलवा सकते हो। ऊपर स्क्रीन पे आपको नंबर दिख रहा होगा अमित भाई का, बहुत बढ़िया काम करते हैं। व्हाट्सएप पे अपनी गाड़ी की फ़ोटो भेज के आप डेंट के बारे में पता कर सकते हो। और दोस्तों आपकी गाड़ी में कैसा भी डेंट हो, बहुत बढ़िया काम करते हैं अमित भाई। बड़ी बड़ी गाड़ियों के डेंट यूँ ही निकाल देते हैं, डेंट का पता नहीं पड़ता डेंट कहाँ पड़ा हुआ था। दोस्तों आप हमारी और भी वीडियो देख सकते हो। बाकी डेंट निकल गया इसका, अभी कपड़ा मार रहे हैं, कपड़ा मार के आपको काम दिखाते हैं। दोस्तों डेंट देखो, अब डेंट का बिल्कुल भी पता नहीं पड़ रहा है डेंट कहाँ पड़ा हुआ था, बहुत बढ़िया काम कर दिया है। दोस्तों आपको हमारा काम, हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करे बिना मत जाना। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना, वीडियो शेयर करना अपने चाहने वालों को व्हाट्सएप ग्रुप में। बाकी मिलते हैं आपसे अपने अगली वीडियो में।